अच्छा स्वामी जी, देखिए सर्दियों से कैसे निपटना है बड़े ज़्यादा बेहतर तरीके से जानते हैं। बच्चे जो हैं खेल खेल में बहुत सारी गलतियां करते हैं और कई बार जब सर्दियों की वो गिरफ्त में आते हैं और हालात बिगड़ते हैं तो निमोनिया का खतरा हो जाता है। तो स्वामी जी, आजकल तो निमोनिया के लक्षण भी पकड़ में नहीं आ रहे, डिटेक्ट कैसे किया जाए? कई बार लगातार होने वाली खांसी निमोनिया का सिग्नल होती है और ऐसे में निमोनिया की पहचान फिर कैसे घर में की जाए ताकि उससे बचाव किया जाए? जब लंबे समय तक खर खर होती रहे, जब भस्त्रिका करें या कपालभाति भी करते हैं तो खर खर होती है, इसका मतलब अंदर कफ बलगम श्लेष्मा जमा होना शुरू हो गया। तो ये अंदर का जो इन्फ्लेमेशन ज़्यादा बढ़ जाता है, इसी को निमोनिया और ज़्यादा बढ़ गया तो डबल निमोनिया कहते हैं। जो कपालभाति और अनुलोम विलोम करो आप, तो अफजल साहब जो कपालभाति अनुलोम विलोम करेंगे और उज्जाई, जिसको करके हमारी कितनी बहनों ने अपना कफ कोल्ड से लेकर के थायराइड तक ठीक कर लिया, क्योर कर लिया है। 5-10 मिनट सेकंड में ऐसे श्वास लेना, होल्ड करके रखना और दाएं नाक को बंद करके फिर बाएं से बाहर छोड़ देना, ऐसे। तो जिनको भी निमोनिया की प्रॉब्लम है, छोटे बच्चों को एक, बड़ों को दो, स्वासारी गोल्ड कैप्सूल शहद में मिक्स करके चाट लें। ये करक्यूमिन गोल्ड यहाँ पर रखा हुआ है, करक्यूमिन गोल्ड। बच्चे तो ये बालप्राश का सेवन कर लेते हैं। जिनकी इम्यूनिटी लो होती है उनके ऊपर बार बार सर्दी जुकाम बुखार का अटैक होता है। तो बच्चों को बालप्राश, सबको इम्यूनोग्रिट पाउडर, इम्यूनोग्रिट वटी या इम्यूनोग्रिट गोल्ड का सेवन कर लेना चाहिए, या गिलोय की एक गोली खा लेनी चाहिए। सर्दी जुकाम कफ कोल्ड होगा ही। और जिनको कफ कोल्ड बहुत रहता है ना, हमने ये अदरक की कैंडी बना रखी है। आंवले की, बेल की कैंडी तो बहुत खाई है, ये अदरक की कैंडी है साहब, खा के देखो। अब जैसा ऐसे मुंह में डाल लेते हैं तो ये अदरक की कैंडी, अकेले अदरक डालते हैं ना, तीखी लगती, किसी को छाले हो जाते हैं। ये अदरक की कैंडी मुंह में डाल लो, कफ कोल्ड भी नहीं होगा। निमोनिया के लिए स्वासारी गोल्ड, ये करक्यूमिन गोल्ड और लक्ष्मी विलास संजीवनी वटी ट्रेडिशनल मेडिसिन बड़ी ज़बरदस्त है। और खजूरी खिलाएं, बाकी चीज़ें बंद कर दें। अनाज में मकई, बाजरा, रागी, सबसे अच्छा चने की रोटी। चने का पोहा भी बना सकते हैं, चने का वो क्या बनाते हैं, मालपुआ जैसा बनाते हैं, क्या बोलते हैं, चीला, पोहा, पोहा, पूड़ा, चीला, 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 पुआ। ये पुआ बड़ा ज़बरदस्त होता है चने का। तो लेकिन उसमें ज़्यादा घी तेल नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। चना और सूखा चना खाओ ना, सबसे अच्छा है। सूखा चना कफ कोल्ड के लिए बेस्ट है, पेट भी बढ़िया साफ हो जाता है उससे। चबा के खाना चाहिए, जल्दी जल्दी नहीं। कुछ लोग हर चीज़ को ना ऐसे हड़बड़ तड़बड़ में खाते हैं जैसे घर में चोरी का माल खा रहे हैं। ऐसे नहीं करना चाहिए। तो ये अनार, पपीता, वो उबला हुआ सेव और थोड़ा स्टीम करके ना, एप्पल और ये अमरूद की चटनी भी बन जाती है, अच्छी सब्जी भी बना के खाते हैं। मध्य प्रदेश में तो बहुत ज़्यादा खाते हैं, बहुत ज़बरदस्त होती है चीज़ें। अच्छा स्वामी, देखिए हर तरफ खर खर की आवाज़ें तो हैं, ठंडी चीज़।